तो ये देखो यहाँ पे कितने सारे टार छुपे हुए हैं। चलो चलो बच्चों हम देखते हैं यहाँ पे कौन कौन से टार छुपे हुए हैं। चलो चलो देखते हैं कौन कौन से खिलौने हैं। अरे बच्चों ये देखो क्या है। अरे ये तो रेसिंग कार है। वाह ये देखो रेसिंग कार। चलो चलो इस रेसिंग कार को हम यहाँ पर रखते हैं और चलते बच्चों हम और खिलौनों को ढूंढने। चलो चलो हम और खिलौनों को ढूंढने चलते हैं। देखते बच्चों और खिलौने कहाँ पे हैं। चलो चलो देखते बच्चों और खिलौने कहाँ पे हैं। चलो चलो देखते कहाँ पे हैं। अरे वाह ये देखो क्या है। अरे ये तो बच्चों हेन है। वाह ये देखो हेन मिल गया। चलो चलो इस हेन को भी हम यहाँ पर रखते हैं। वाह ये देखो हेन। चलो चलो इसको भी हम यहाँ पर रख देते हैं और चलते बच्चों हम और खिलौनों को ढूंढने। चलो चलो हम और खिलौनों को ढूंढने चलते हैं। हम बहुत सारे खिलौनों को ढूंढेंगे। चलो चलो देखते और खिलौने कहाँ पे हैं। अरे वाह ये देखो क्या है। अरे बच्चों ये तो हमारा ट्रेन है। वाह ये देखो ट्रेन। चलो चलो इस ट्रेन को भी हम यहाँ पर रखते हैं। वाह बच्चों ये देखो ट्रेन। और चलते हम और सारे खिलौनों को ढूंढने। चलो चलो हम और खिलौनों को ढूंढने चलते हैं। देखते और खिलौने कहाँ पे बच्चों। चलो चलो देखते और खिलौने कहाँ पे हैं। चलो चलो देखते और खिलौने कहाँ पे हैं। चलो चलो देखते बच्चों और खिलौने कहाँ पे हैं। अरे ये देखो एक और क्या है। अरे ये तो बच्चों फनी रेसिंग कार है। चलो चलो इस फनी रेसिंग कार को भी हम यहाँ पर रखते हैं। चलो चलो अभी और खिलौनों को हम ढूंढने चलते हैं। हम बहुत खिलौनों को ढूंढेंगे बच्चों। चलो चलो देखते और खिलौने कहाँ पे हैं। अरे वाह ये देखो एक और क्या मिल गया। अरे ये तो बच्चों हमारा एम्बुलेंस है। चलो चलो इस एम्बुलेंस को भी हम यहाँ पर रखते हैं। चलो चलो इस एम्बुलेंस को भी हम यहाँ पर रख देते हैं। वाह ये देखो हमने कितने खिलौनों को ढूंढ लिया। चलो चलो अभी और खिलौनों को ढूंढने चलते हैं। चलो चलो और खिलौनों को ढूंढने चलते हैं। देखते और खिलौने कहाँ पे हैं। अरे बच्चों ये देखो एक और क्या है। अरे ये तो स्कॉर्पियो है। वाह ये देखो स्कॉर्पियो। चलो चलो इस स्कॉर्पियो को भी हम यहाँ पर रख देते हैं। वाह ये देखो स्कॉर्पियो। और चलते हैं और देखते और खिलौने कहाँ पे हैं। चलो चलो देखते और खिलौने कहाँ पे बच्चों। अरे ये देखो क्या है। अरे ये तो बच्चों हमारा एलिफेंट है। चलो चलो इस एलिफेंट को भी हम यहाँ पर रखते हैं। चलो चलो इस एलिफेंट को भी हम यहाँ पर रख देते हैं। ये देखो अचानक कितने सारे खिलौनों को ढूंढ लिया। चलो चलो हम इनको कलेक्ट कर लेते एक बकेट में ला करके। चलो चलो इन सारे टॉसों को हम कलेक्ट कर लेते हैं इस बकेट में। चलो चलो पहले हम एक एक करके सारे टॉसों को कलेक्ट कर लेते हैं। वाह ये देखो रेसिंग कार। चलो चलो इसको हम इसमें रख देते हैं और देखते क्या है। अरे बच्चों ये देखो ये भी रेसिंग कार है। चलो चलो इसको भी हम यहाँ रख देते हैं और देखते क्या है। अरे ये देखो ये तो बच्चों हमारा हेन है। चलो चलो हेन को भी हम यहाँ पर रख देते हैं। वाह ये देखो हेन। और देखते हो कौन कौन से खिलौने हैं। अरे ये देखो ये तो बच्चों ट्रेन है। चलो चलो ट्रेन को भी हम यहाँ पर रख देते हैं। वाह ये देखो ट्रेन भी रख दिए। चलो चलो अब देखते क्या है। अरे ये तो बच्चों एम्बुलेंस है। चलो चलो इस एम्बुलेंस को भी इसी में रख देते हैं और देखते हो कौन कौन से खिलौने बचे हुए हैं। अरे बच्चों ये देखो ये तो स्कॉर्पियो है। चलो चलो इस स्कॉर्पियो को भी हम इसमें रख देते हैं। वाह ये देखो स्कॉर्पियो। चलो चलो लास्ट में देखते कौन सा टॉय है। अरे ये तो बच्चों एलिफेंट है। चलो चलो एलिफेंट को भी हम इसी में रख देते हैं। वाह ये देखो हमने कितने सारे खिलौने कलेक्ट कर लिया। चलो चलो हम वीडियो को यहाँ पे बंद करते हैं।